लो जी बाई जी, सत श्री अकाल सारिਆਂ ਨੂੰ। तो अपनी भर्ती कंप्लीट हो चुकी सी सारी। भर्ती तो बाद हुण अगे दे फ्रंट ते वाटर टैंक बनना। वाटर टैंक की पटाई ते RCC वाटर टैंक तैयार करना। ये बाहरों पानी स्टोर करूगा एमरजेंसी, फिर ये उपरलियां टैंकियां भर सकते हैं।